अच्छा जी, ये हम मुश्तपुरी टॉप पर आ चुके हैं। लेकिन जितना सुना था ना कि नीचे इसके बारे में नाम कि जी बहुत अच्छी जगह है, लेकिन कोई ऐस ऐसे आप कह नहीं सकते कि उस तरह की चीज़ है। लेकिन फिर भी हाइकिंग करने के लिहाज से ये बहुत अच्छी चीज़ है। आप आ सकते हैं इधर आके थोड़ा बहुत, ये देखिए नेचर को आप एंजॉय करना हो तो आप कर सकते हैं। तो एनी हाउ, मुझे तो कह लें कि नेचर से लव है। मैं लाइक करता हूँ नेचर को, मुझे फिर भी ये जगह पसंद है। अगर थोड़ा सा वेदर अच्छा हो जाए तो ये जो चीज़ है हमें और अच्छी लगेगी। बहुत शुक्रिया जी, आप देख सकते हैं इसका व्यू एक दफ़ा।